दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। हमारे पास एक रिपेयरिंग के लिए स्लिंग फैन आया है क्योंकि इसके बेरिंग ख़राब थे। ये देखो, बेरिंग दोनों हमने चेंज करने थे, वो चेंज कर दिए, बाहर निकाल दिए इनको। नए वाले दिखाते हैं आपको। ये देखो, नए बेरिंग हमने लगा दिए इसके अंदर। अब इसको फिट करके चला के प्रॉपर तरीके से देखेंगे। ये देखो, फिट हो गया है। अब चलाएंगे और इसको फिट करके आएंगे। ठीक है, हमारे चैनल को सब्सक्राइबर और लाइक जरूर